हेलो मिस्टर, कहाँ घुसे जा रहे हो? मैडम अंदर जा रहा हूँ, रेस्टोरेंट में। अच्छा, तो तुम्हें पता है कि ये रेस्टोरेंट है? अगर तुम्हें पता है ये रेस्टोरेंट है तो ढंग के कपड़े क्यों नहीं पहन कर आए हो? कि क्या ऐसे कपड़े पहन कर आता है कोई? और मैडम क्या खराबी इन कपड़ों में? मेरी यूनिफॉर्म है, वो भी आर्मी की। अब टाइम था नहीं तो मैं चेंज कर नहीं पाया, तो इसलिए यही पहन के आ गया। दिक्कत क्या है इसमें? तो अगर ये आपकी यूनिफॉर्म है ना, तो इसे अपनी ड्यूटी तक पहनो ना। यहाँ रेस्टोरेंट में क्यों पहन कर आए हो? तुम्हें पता नहीं है क्या, हर जगह के ना कोई ड्रेस कोड होता है, कोई कपड़े पहनने का तरीका होता है। ये नहीं कि मुंह उठाया कुछ ही पहनकर चले गए। तुम्हें पता भी है हमारे रेस्टोरेंट में कितने बड़े बड़े लोग आते हैं अपनी बिजनेस मीटिंग के लिए, और अगर गलती से तुम्हें यहाँ पर इस खुली में किसी ने देख लिया ना, एक बार सोचा भी है हमारे रेस्टोरेंट की क्या इमेज बनकर रह जाएगी? अरे मैडम, अब मुझसे ऐसे क्यों बात कर रही है? मैंने कहा ना आपसे मैं चेंज नहीं कर पाया। और दिक्कत क्या है इस ड्रेस में? यहाँ पे कहीं लिखा है क्या कि अलाउड नहीं मुझे ड्रेस पहन के आना? बेटा, अगर तूने मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब किया तो तेरा अच्छा दिन जाएगा।